नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपकी होस्ट और आप देख रहे हैं धर्म सन्मार्ग। दोस्तों, हम पहले भी एक वीडियो बना चुके हैं कि महिलाएं अपने किचन में चकला बेलन कैसे रखें, और उसके साथ ही हमने हालांकि तवा के बारे में भी बतलाया है, पर आज हम आपको विस्तार से बतलाएंगे कि आप अपने किचन में तवा कैसे रखें ताकि आपके घर में माँ अन्नपूर्णा का वास हो, माँ लक्ष्मी का वास हो और आपके घर में खुशियाँ पके, टेंशन ना हो, घर में सुख शांति रहे, वाद विवाद भी ना हो। आपके सारे तकलीफ़ की दवा है तवा, आपके किचन का तवा, जिसका कि हम अगर कहें तो वास्तु में बहुत ही ज़्यादा तवा के बारे में बतलाया गया है कि तवा को कैसे रखना चाहिए और तवा का यूज करने के बाद क्या करना चाहिए। चलिए हम आपको कुछ उपाय बतलाते हैं जिससे कि आप अपनी लाइफ को एक बेहतर रास्ता दे सकते हैं, एक बेहतर लाइफ जी सकते हैं। तो दोस्तों, सबसे पहली बात, आप जब भी रोटियां बनाती हैं तवा पे 1-2 बूंद घी डाल दिया करें। ये जो घी की खुशबू होती है ना, वो माँ लक्ष्मी को आकर्षित करती है। कभी भी खाली तवा में रोटियां ना बनाएं। ये हालांकि लोग अब घी नहीं खाते, पर हम आपको घी लगाने नहीं कह रहे हैं, ना ही पराठा बनाने कह रहे हैं। हम सिर्फ कह रहे हैं 1-2 बूंद घी या फिर रिफाइन ही डाल दें, कोई बात नहीं है, वो भी चलेगा, पर सूखा तवा में रोटियां ना बनाएं। नंबर 1। नंबर 2, जब भी रोटी बनाना स्टार्ट करती हैं, सबसे पहले एक छोटा रोटी आप बना के हटा लें। नियम के लिए या कहे प्रतीकात्मक रूप से एक छोटा सा आपको लेना है, ज़्यादा नहीं बड़ा करना है, क्योंकि अभी लोग टाउनों में रहते हैं, फ्लैट्स में रहते हैं, उन्हें तो वहाँ एनिमल या चिड़िया का दर्शन भी नहीं होता, तो वो भला पहला और पिछला रोटी किन्हें देंगे खाने को। इसलिए हम कह रहे हैं एक छोटा सा आप उसमें डाल दें आटे की लोई, और फिर उसे हटाकर फिर रोटियां आप बनानी स्टार्ट करें। जब आप रोटियां बना लेती हैं सारी, तो फिर तवा में एक छोटा पिछला रोटी जिसे हम कहते हैं उसे डालें, क्योंकि लास्ट वाला रोटी खाने से कहते हैं सही समय पर आप सही डिसीजन नहीं ले पाते हैं। तो सही समय पर सही डिसीजन लेने के लिए पिछला रोटी आपको नहीं खानी है, बल्कि नियम कर लेनी है, एक छोटा सा रोटी बना के तवा पे लगा दें और उसे हटा के अपना डस्टबिन में भी डाल सकती हैं, या फिर कोई चिड़िया वगैरह आती है, आपके छत है, आपका बालकोनी में, तो आप वहाँ डाल सकती हैं, कोई दिक्कत नहीं है। तो दोस्तों, ये तो हो गई रोटियों की बात। अब हम ये भी बतलाएं कि आपने रोटियां तो बना ली, रोटी बनाने के बाद अक्सर लोग क्या करते हैं, गिनती करते हैं। हमारे घर में 3 जन हैं, 4 जन हैं, तो हम इतनी ही रोटियां बनानी है। सबसे बड़ी भूल, रोटियां बनाने के बाद, सेकने के बाद कभी भी गिनती ना करें। आपका जब आप आटा को गूंथती है तो आपका तो कोई माप होगा कि इतना आटा निकालना है और इस हिसाब से हमारे घर में इतने लोग हैं तो इतना आटा में काम चल जाएगा, बस वैसे ही बनाइए। रोटियां को स्पेशली मत गिनिए, नज़र में आ गया वो अलग चीज़ है। स्पेशली कहते हैं रोटियां गिनने से, वैसे हम लड़की और लड़कों के विरोध में नहीं बोल रहे हैं, लेकिन लोग ऐसा कहते हैं कि जिनके घर में रोटियां गिनी जाती है, नंबर 1 तो उनके घर में लक्ष्मी जी ठहरती नहीं है, और नंबर 2 उनके घर में लड़कियों की संख्या ज़्यादा होती है, या फिर लड़कियों के लाइफ में टेंशन ज़्यादा होती है। तो आप इन चीज़ों का ध्यान रखिएगा। इसके बाद वाली बात, तवा को जब आप खाना बना लेती हैं तो तवा को चूल्हा पे मत छोड़िए, आप ओवन से उसे हटाकर नीचे रखिए। और जब आप तवा को नीचे रखती हैं तो उसे उल्टा करके रखना है आपको। इसके बाद हम एक बात और बतला दें कि कोई और आपके घर में या आपके साथ रोटियां बना रहा है और आपने वो आपका ओवन पे तवा छोड़ देता है और फिर आप उसे उतारती हैं, तो ये भी सबसे बड़ी भूल है। जिसने तवा को ओवन पे रखा है वो ही उतारेगा। अभी तो दोस्तों नॉन स्टिक के तवा चल रहे हैं, लोग उन्हीं में रोटियां बना रहे हैं, पर पहले लोग लोहे की, पीतल के तवा में, या फिर बहुत लोगों को हमने देखा है हेंडालियम एक होता है मेटल, उसमें लोग बनाते हैं। तो सबसे पहले तो हम बतला दें कि हेंडालियम के मेटल में रोटियां मत सेकिए, क्योंकि ये हानिकारक धातु है
और इसमें बनाई हुई आप अगर बर्तन भी यूज करती हैं तो मत किया कीजिए। कहते हैं लोग बीमार पड़ते हैं और शरीर की जो रोग प्रतिरोधक क्षमता है वो कमज़ोर होती है। हाँ, अगर आप लोहे की तवा में बनाती हैं तो आप आज ही चेंज कर दें, आप नॉन स्टिक यूज करें, या फिर हो सके तो आप इसके जगह में पीतल के तवे भी यूज कर सकती हैं, जिससे आपके ग्रह भी मजबूत हो और आपके घर के परिवार के लोग भी संतुष्ट रहें। आपके लिए कुछ ज़रूरी बातें अब हम आपको बतलाएं। किचन में आप जैसे आपने तवा को हटा के रखा, हमने बतला दिया कि किसी और का चढ़ाया हुआ मत उतारिएगा, क्योंकि ये कहते हैं घर में विपत्ति लाती है दूसरों का चढ़ाया हुआ। चूँकि तवा को हम लोग कालापन से जोड़ते हैं, रूखापन से जोड़कर देखते हैं, इसलिए लोग ज़्यादा महत्व देते हैं तवा को। तो यहाँ पर कहते हैं कि उससे रिश्तों में भी खटास आती है और आपके संतान के लिए वो अच्छा नहीं होता। इसलिए कोशिश करें कि जिन्होंने तवा को ओवन पे रखा है वो ही उतारें। रात में सोने के पहले आप किचन को साफ ज़रूर कीजिए और ये जो आपका तवा है इसे साफ करके रखें। जूठे बर्तन में तो भूल कर भी तवा और चकला बेलन जिसे कहते हैं, जिस पे हम रोटियां बनाते हैं, उसे मत निकालिएगा। भले ही आपके घर में मेड आती हो, वैसे तो कढ़ाई भी नहीं निकालना चाहिए, पर कढ़ाई के साथ मजबूरी है क्योंकि वो जल जाता है तेल वगैरह लग के। लेकिन तवा को आप खुद से ही साफ़ कीजिए और हटा लीजिए, उसे जूठा नहीं करना है। अलग का एक स्क्रॉच ब्राइट रखिए, उसी से साफ़ कर लीजिए तवा, चकला और बेलन, और रात में इसे आप हटा के खुद से परिष्कार कर रख लें। और हम दूसरे दिन जब आप यूज कीजिएगा तो उसे आप फिर से धोकर यूज कीजिएगा। वैसे अभी रात में कौन सा कीड़ा उस पर चला है, कौन सा, वैसे रात में कहते हैं निगेटिव ऊर्जाएं बहुत ज़्यादा घूमती हैं, इसलिए कोई भी चीज़ बिना धोए हुए सुबह में यूज नहीं करना चाहिए। तो ये तो हो गई आपके लिए। रात में किचन हमेशा साफ़ कर लें ताकि आपको, सबसे पहला बात तो ये कि सुबह आसान होगा आपको नाश्ता बनाने में। और अगर रात में आप साफ़ नहीं करती हैं तो कॉकरोच वगैरह ज़्यादा आपके घर में आ जाएंगे, जो कि बहुत ख़राब होता है, बुरा होता है। तो दोस्तों, और दूसरी बात, घर की महिलाओं को हमेशा किचन में ही भोजन करना चाहिए, बहुत अच्छा होता है, आपके घर में बरकत बनी रहती है। चलिए एक और आपको हम बात बतला दी कि ये तो तवा की बात थी, तो हमने आपको जो आपके साथ शेयर की। आप अपने किचन में, आप जहाँ चावल रखती हैं, चावल के डब्बे में एक चांदी का सिक्का या फिर चांदी की कोई भी वस्तु आप रख दें और उसी डब्बे से निकाल के चावल बनाएं और खाएं। लेकिन जब वो चांदी की वस्तु आपके चावल जब आप निकाल रही हैं बनाने के लिए आ जाता है तो फिर वापस आप उसी डब्बे में रख दें। कहते हैं इससे बरकत बनी रहती है, माँ लक्ष्मी का आपके घर में आगमन बना रहता है, या कहिए तो परमानेंट रहने लगती हैं। आप करके देखें, पूरे 1 साल आप कीजिए, आपको बहुत अच्छा लगेगा। उम्मीद है आपके जीवन में भी हमारे वीडियो के थ्रू कुछ न कुछ तो अच्छा होगा ही, और हम भी चाहते हैं कि अच्छा हो ताकि आपका प्यार हमें मिलता रहे। दोस्तों, आपका किचन का तवा ही आपके सारे तकलीफ़ का निवारण कर सकता है, यकीन मानिए। तवा शनि का कारक है, इसे अच्छे से रखिए, करीने से रखिए। जैसा हमने कहा तमाम उपाय वैसे हम जानते हैं, आपको सब कुछ पता है, फिर भी एक बार ध्यान में रखिएगा। तो घर की महिलाएं घर की लक्ष्मी होती है, उन्हीं के हाथों में पूरे घर की जिम्मेदारी होती है, और सभी को संभालना, घर को संवारना, सभी को संतुष्ट रखना और अपने से बड़ों और छोटों की सारी चीज़ों का ख्याल रखना, ज़रूरतों का ख्याल रखना, लगभग सारी चीज़ें ही महिलाएं के जिम्मे हैं। और घर की महिलाएं ही स्वर्ग बनाती हैं घर को, और उसी घर में हम रहते हैं। हम आपके लिए तवा को कैसे ठीक रखें ये तो बतलाए, साथ ही महिलाओं को क्या काम कभी नहीं करना चाहिए आइए हम जानते हैं। घर की महिलाओं को सुबह स्नान करने के बाद ही रसोई में प्रवेश करनी चाहिए, माँ अन्नपूर्णा का अपमान होता है नहीं तो। और झाड़ू को हमेशा दक्षिण पश्चिम दिशा में छिपा कर रखें, ढक कर रखें। झाड़ू को कभी भी खड़ा करके मत रखिएगा, अनादर होता है। साथ ही अगर झाड़ू में पैर लग जाता है तो उसे छूकर प्रणाम कर ले, क्योंकि झाड़ू में पैर लगने का मतलब है माँ लक्ष्मी का अपमान होना। घर की तिजोरी में पैसों, गहने जहाँ भी आप रखती हैं, या तो लाल कपड़े में रखें या फिर तिजोरी में आप रेड कलर का मलमल का कपड़ा बिछा दें, या कोई भी कपड़ा चलेगा। और धन की वृद्धि इससे होती रहेगी। लाल रंग धन को आकर्षित करता है। खाना बनाने के बाद थोड़ा सा अग्नि को समर्पित करना ना भूलें। साथ ही आप रात में अवन बंद करने के समय दूध के 2-4 बूंद छींटे डालें। धन्यवाद, हम फिर मिलेंगे।